नमस्कार, श्री राम ऑटोमोबाइल 16 दिसंबर में आपको बहुत बड़ी नीलामी होने वाली है, जिसमें आपको सभी टू व्हीलर मिलेंगे। अगर आपको कोई भी टू व्हीलर लेना है तो आ सकते हैं आप श्री राम ऑटोमोबाइल कुचेसर चौपड़ा सिखेड़ा। आइए, आप 20,120 रुपये पैन कार्ड आधार कार्ड की कॉपी साथ लेते आएँ। ज़्यादा जानकारी के लिए दिए गए नंबर पर अभी संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। पानी लाएंगे ना।